दोस्तों नमस्कार, कैसे हो आप सब लोग? अच्छे होंगे, आशा करता हूँ। लॉकडाउन में सभी घर पे होंगे, स्वस्थ होंगे। और मेरा ये वीडियो बनाने का एक नाम है गिलोय। तो ये गिलोय इस तरह की होती है दोस्तों, आप सभी लोगों ने देखा होगा, सुना होगा, और कई लोगों ने तो इसका जो एक काढ़ा बनता है वो काढ़ा हजारों बीमारियों में काम आता है। और कोरोना के टाइम पे तो ये बहुत ज़्यादा उपयोगी है। तो ये काढ़ा किस तरीके से बनाया जाता है, इस चीज़ को मैं आपको बताऊंगा। वीडियो के एंड तक बने रहिए। और मेरे चैनल पे आप नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूले दोस्तों। गिलोय को छोटे छोटे टुकड़ों में काट लेना है। और अगर आपके पास में उखली है तो उखली में कूट लीजिए, अगर उखली नहीं है तो इसको छोटे छोटे टुकड़े कर लेने हैं आपको। इसको कूटने के बाद इसमें डालना है 1 गिलास पानी, और ये 1 गिलास पानी को उबालना है अपन को। ये हमने इसको गैस के ऊपर चढ़ा दिया और ये पानी उबल जाएगा थोड़ी देर। ये हमारा काढ़ा बन के तैयार हो चुका है, और इसमें मैंने थोड़ा सा हल्दी और ऐड किया है। धन्यवाद।